पूरा सुनना, हंसते हंसते पागल हो जाओगे, सच बता रहा हूँ। रोहन रवि से कहता है, तुम ऑपरेशन कराए बिना ही हॉस्पिटल से क्यों भाग गए? रवि कहता है, नर्स बार बार कह रही थी कि डरो मत, हिम्मत रखो, कुछ नहीं होगा, ये तो बस एक छोटा सा ऑपरेशन है। रोहन बोला, तो इसमें डरने वाली कौन सी बात है? सही तो कह रही थी नर्स। रवि ने आगे जो कहा उसे सुन रोहन हक्का बक्का रह गया। पर उसे सुनने से पहले आपको 3 दिन में कुछ पैसे मिलेंगे। अगर आपने 3 सेकंड में लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो 3, 2, 1, go! रवि कहता है, साले वो मुझसे नहीं डॉक्टर से कह रही थी।